अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। एक्सक्लूसिव व्लॉग्स बाय गिलानी, सैयद हाशिम गिलानी, आबिद मार्केट, एम अब्दुल्ला, लाहौर से एक नया व्लॉग लेकर। आज अल्हम्दुलिल्लाह जुम्मा का बाबरकत दिन है। आज हम बात करने जा रहे हैं एक नई वीडियो के बारे में। एक नई आपको इन्फॉर्मेशन मिलने जा रही है जी। हम आज इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह से दुआ है कि इस जुम्मा पाक के बाबरकत दिन से आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए आसानी के फैसले फरमा दे, आमीन जी। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। राइट साइड पे बेल आइकन दिया गया है, बेल आइकन ऑन करें ताकि आपको नई से नई वीडियोस मिलते रहें। सैयद हाशिम गिलानी, आबिद मार्केट, एम अब्दुल्ला, लाहौर से सेल्स एडवाइज़र। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0300 843 2050, 0300 431 2050। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह आबिद मार्केट लाहौर में गिलानी के नाम से जानते हैं। नाम मेरा सैयद हाशिम गिलानी है जी। हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं रेफ्रिजरेटर के बारे में। काइंडली मेरे व्यूअर्स इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, इसमें आपको बहुत से फ़ायदे मिलने जा रहे हैं। किचन मास्टर, होम मास्टर, कूलिंग मास्टर जो हमारे घर की ज़रूरत है, रेफ्रिजरेटर जो कि जुलाई, अगस्त, सितंबर में बहुत यूज़ होने वाली आइटम है। और पाकिस्तान में आपको पता है तकरीबन पूरा साल गर्मी पड़ती है, जिसमें 8 से 6 मंथ जो है ना पीक आवर्स पे जो है ना गर्मी पड़ती है। इस लिहाज से हम आज रेफ्रिजरेटर की बात करेंगे कि रेफ्रिजरेटर हम परचेज़ करते हैं, कौन सी परचेज़ करनी है, किस पर्पज़ के लिए परचेज़ करनी है, कौन सी परचेज़ नहीं करनी तो किस पर्पज़ के लिए नहीं करनी, और अगर हम परचेज़ करने के बाद उसको यूज़ करते हैं तो हाउ आई यूज़, उसके बारे में आपको बताऊँगा। टू मच कॉल्स आई रिसीव अबाउट कूलिंग रेफ्रिजरेटर एंड डीप फ्रीजर्स। उनके अंदर जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो क्या वजह है, कूलिंग क्यों नहीं हो पाती, उसके बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। काइंडली वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अच्छी लगे तो उसको शेयर भी कीजिएगा, जज़ाकल्लाह जी। बात करने जा रहे हैं रेफ्रिजरेटर। हम कोई भी रेफ्रिजरेटर परचेज करते हैं, उसको जब हम अपने घर में लेकर जाएंगे तो हमने उसको कैसे इंस्टॉल करना है, कहाँ पर लगाना है, उसको कैसे इस्तेमाल करना है जी, बात करने जा रहे हैं। फ्रिज परचेज करने के बाद जब आप मार्केट में आते हैं फ्रिज परचेज करने के लिए तो आप शॉपकीपर से खुद कहा करें कि हमें इन्वर्टर चाहिए, विदाउट इन्वर्टर चाहिए। इन्वर्टर विदाउट इन्वर्टर का डिफरेंस मैंने पहले व्लॉग्स में बता दिया, आप उसमें देख सकते हैं कि हम इन्वर्टर क्यों परचेज करते हैं और विदाउट इन्वर्टर हम क्यों परचेज नहीं करते। अगर हम विदाउट इन्वर्टर परचेज करते हैं तो इन्वर्टर हम क्यों परचेज नहीं करते, ये प्रीवियस व्लॉग्स में सब डिटेल्स दी गई हैं जी। हम जब दुकान से रेफ्रिजरेटर परचेज करके घर में लेके आते हैं, जब हम उसको इंस्टॉल करते हैं किचन में, घर में, किसी भी जगह पे, कोशिश करें कि आपने इंतखाब करना है कि वो जगह ठंडी हो, हवा की अच्छी क्रॉसिंग हो। फ्रिज का रिजल्ट आपको 110% मिलेगा। ठीक है जी। अब आपने रेफ्रिजरेटर ले ली, आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी। आपने क्या करना है, घर में लेकर आए हैं तो आपने हवादार एरिया में इसको इंस्टॉल करना है, यानी रखना है। अगर उसके नीचे चौकी लगाते हैं, चौकी लगाएं, उसका लेवल रखें। फिर सामने फ्रंट पे 2 पाँव दिए गए होते हैं, फुट लिप्स होते हैं, उनको हमेशा पीछे की जानिब यानी कि आगे से आधे से 1.25 इंच आपने उठाना है ताकि बैक साइड उसका कंप्रेसर प्रॉपरली काम कर पाता है। ठीक हो गया। जहां पे आप इसको रखने जा रहे हैं वहां से बैक साइड पे कम अज कम 8 इंचेस, कहा जाता है कि 1 फीट का फासला होना चाहिए, लेकिन कम अज कम दीवार से 8 इंच का डिफरेंस होना चाहिए, जिसमें उसके कंडेंसर को अच्छी हवा मिलेगी, हवा की क्रॉसिंग होगी, उसमें आपकी रेफ्रिजरेटर अच्छा काम करेगी। साइडों से भी अगर खुराक हवा की क्रॉसिंग हो रही है तो आपकी रेफ्रिजरेटर टू मच काम करने वाली है। अच्छा जी, जब आपने इंस्टॉल कर ली तो उसमें आपने क्या करना है, हम लोग क्या करते हैं, फ्रिज लगाने के बाद हम स्टेबलाइजर नहीं लगाते। मान लिया आपने स्टेबलाइजर नहीं लगाया, आपके एरिया में, आपके सिटी में, आपकी स्ट्रीट में जो ट्रांसफार्मर्स लगे हुए हैं वहां पे आपको वोल्टेज आउटपुट पूरी आ रही है, बेहतरीन, टू मच बेटर। लेकिन होता क्या है, जब पीक की गर्मी होती है, लाइक जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, जून, जुलाई, अगस्त जो है ना, ये जब बरसात के दिन आते हैं तो जिस बंदे ने कभी एसी यूज नहीं किया वो कूलर की जगह एसी को इस्तेमाल करते हैं। तो लिहाजा आपके एरिया में ट्रांसफार्मर से जो वोल्टेज आते हैं वो ड्रॉप होते हैं, तो फ्रिज आपकी प्रॉपर काम नहीं कर पा रही होती। उसके लिए कम अज कम आपने प्योर कॉपर में, ये दुकानदार से आपने कहना है, दुकानदार को जो आप कहेंगे आप वो चीज उनसे लें और उनसे रिटर्न लिखवाएं कि सर आप मुझे चीजें दे रहे हैं, मैंने आपसे रिटर्न लिखवाना है,
मुझे लिख के दें, मेरे प्योर कॉपर में 3000 वाट का स्टेबलाइजर चाहिए। वो स्टेबलाइजर आपने उसके साथ लगाना है ताकि वोल्टेज ड्रॉप हो तो उसको कंप्लीट वो पूरे वोल्टेज करे और आपकी रेफ्रिजरेटर और फ्रीजर आपका अच्छे तरीके से काम कर पाए। जी, अब बात हो रही है कि जब हम इसको स्टेबलाइजर को लगा लेते हैं, वोल्टेज ड्रॉप नहीं होंगे, अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाहुल अजीज आपकी रेफ्रिजरेटर प्रॉपर और अच्छा काम करेगी। तीसरी बात, जब हम उसका थर्मोस्टेट सेलेक्ट करते हैं, जब आप उसको थर्मोस्टेट सेलेक्ट करते हैं तो काइंडली आपने उसको 5 और 6 पे रखना है, फुल पे हरगिज नहीं करना। कुछ कस्टमर हजरात क्या करते हैं, कुछ यूजर्स रेफ्रिजरेटर का थर्मोस्टेट मैनुअल जो है उसको फुल कर देते हैं। उसमें क्या होता है जी, बात बड़ी अहम है जनाब, सुनने वाली बात है। उसमें क्या होगा, आप भी गौर कीजिएगा, आपने भी ऐसा ही किया होगा। 90% लोग जो है वो थर्मोस्टेट रेफ्रिजरेटर का फ्रीजर का फुल कर देते हैं। काइंडली ऐसा हरगिज नहीं करना। आप अपनी रेफ्रिजरेटर के साथ, अपने घर की चीज़ों के साथ ज्यादती कर रहे हैं, अपनी बिजली के साथ ज्यादती कर रहे हैं। बिजली का बिल भी ज्यादा आएगा, काम भी नहीं ज्यादा अच्छा हो पाएगा। अच्छा जी, आपने सेकंड लास्ट पे रखना है या 5 या 6 पे रखना है। उसका मकसद क्या है, फुल करने पर जस्ट फ्रीजर काम करता है, नीचे वाला फ्रिज का पोर्शन हरगिज काम नहीं कर पाता। जब वो काम नहीं करेगा तो आपको ट्रबल आएगी जी। जिस शॉपकीपर से हमने ली उसको कॉल करेंगे, कंपनी को कॉल करेंगे तो आपको यही आकर घर बताएंगे, जब आपसे विजिट चार्जेस लेंगे 800 या 1500 रुपया, फिर आपको उन्होंने सिर्फ यही बताना है कि काइंडली इसका थर्मोस्टेट जो सेकंड लास्ट पे रखें ताकि कूलिंग अच्छी हो। थर्ड बात, फ्रिज की बैक साइड पे देखें आप, कंप्रेसर के ऊपर एक ड्रेन ट्रे होती है जिसके ऊपर रेफ्रिजरेटर का एक्स्ट्रा पानी, फ्रीजर का एक्स्ट्रा पानी उस ट्रे के ऊपर आ जाता है। उसका मकसद ये होता है, कुछ अर्सा पहले कुछ रेफ्रिजरेटर्स आती थी, फ्रीजर्स आते थे, उनके साथ फैंस दिए जाते थे। लाइक इंपोर्टेड ब्रांड्स की जो रेफ्रिजरेटर्स थी उनके साथ फैन होते थे। मुझे अच्छी तरह याद है, बचपन में घर में इंडिसेट की रेफ्रिजरेटर थी, मुझे अभी तक याद है, उसका ग्रीन कलर था और उसके साथ एक फैन दिया गया था उसके कंप्रेसर को ठंडा करने के लिए। जब एटमोसफेयर टू मच होता है, गर्मी ज्यादा होती है, शिद्दत इख्तियार करती है, तो आपको पंखा की जरूरत पड़ती है। अब क्या है, कंपनीज ने पंखा लगाना बंद कर दिया। अब कंपनी ने कंडेंसर आउटपुट कर दिया। उन दिनों में कंडेंसर इनर होता था क्योंकि इंपोर्टेड रेफ्रिजरेटर्स होती थी, पंखा लगा दिया जाता था। अब क्या है, कंडेंसर आउट में और पंखा नहीं लगाया गया। आपके जो रेफ्रिजरेटर का फ्रीजर का कंप्रेसर है उसके ऊपर ट्रे दी जाती है जिसके अंदर ड्रेन पानी आता है। फ्रिज की बात करूं, सॉरी, फ्रीजर की बात नहीं। फ्रिज की जो ड्रेन ट्रे होती है उसके ऊपर अंदर पानी आएगा। अगर देखें वो पानी उसके अंदर मौजूद नहीं है तो काइंडली उसके अंदर ठंडा पानी आप डालें, जिसकी वजह से उसका कंप्रेसर ठंडा होगा और अच्छा काम करेगा। तीसरी बात, जब आप रेफ्रिजरेटर को इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने क्या करना है, बैक साइड पे देखेंगे काले रंग का कंडेंसर होगा, उसके ऊपर डस्ट जमी होती है। ठीक हो गया जी। बेसिकली वो कंडेंसर आउटपुट दिया जाता है साइड पे ताकि उसको अच्छी हवा लगे और उसका रिजल्ट आपको कूलिंग का अच्छा मिले। अब आपने क्या करना है जनाब, आपने हर 1 माह बाद या 2 माह बाद एक ब्रश लेना आपने, या कपड़ा लेकर, क्लॉथ पीस लेकर आपने उसको अच्छे से साफ करना है ताकि ऊपर से डस्ट उतरे, उसको प्रॉपर हवा लगे और आपकी रेफ्रिजरेटर कूलिंग भी अच्छी करेगी और इंशाअल्लाहुल अजीज बिजली का बिल भी कम आएगा। थर्ड बात, जब आप रेफ्रिजरेटर इस्तेमाल कर रहे होते हैं, काइंडली एक चीज का ख्याल करें, हम पर्सनली आपको एक टिप देने जा रहा हूं। पर्सनली आपने ना घर में एक वाटर कूलर जो रेड कलर में आप आजकल आए हुए हैं, चाइना के हैं, लोकल है, आपने एक कूलर परचेज कर लेना है ताकि आपकी फ्रिज प्रॉपर काम करे, कूलिंग ज़ाया ना हो। आपने डेली 2 से 3 स्टील बाउल, सिल्वर बाउल, जिसे हम कोला कहते हैं, घरों में बर्फ के कोले यानी स्टील बाउल होते हैं, उसके अंदर आपने बर्फ जमाई होती है, वो बर्फ निकालें, कूलर के अंदर डालें। कूलर का पानी रूटीन में आप इस्तेमाल करें ठंडा पानी पीने के लिए। ठीक हो गया। दूसरी बात, उसमें आपकी फ्रिज का दरवाजा कम अज कम खुलेगा, कूलिंग अच्छी करेगी और एनर्जी एफिशिएंसी आपको अच्छी मिलेगी। तीसरी बात, यह भी पर्सनली बात आपसे शेयर करने जा रहा हूं, जब भी आप कोई बाउल्स बर्फ बनाने के लिए पानी भर के रखते हैं, वाटर बॉटल्स आप रखते हैं, उसके लिए क्या करना है, जब आपने वाटर बॉटल भरनी है उसको कंप्लीट पूरा नहीं भरना। जब आपने भर लिया, थोड़ा सा कूलर से पानी लेके उसके अंदर पानी में डाल लें। पानी का जो टेम्परेचर है वो चेंज हो जाएगा। जो फ्रिज ने काम 2 घंटे में करना है, इंशाअल्लाहुल अजीज वो टेम्परेचर चेंज होने से थोड़ा सा ठंडा पानी बोतल में और छन्नों में, कोलों में, बाउल्स में डालने से नॉर्मल हो जाएगा। वही टाइम जो है ना, 1 घंटे में इंशाल्लाह आपकी कूलिंग होगी। फ्रीजर कूलिंग भी करेगा, बर्फ भी जमाएगा और रेफ्रिजरेटर में बोतलें आपकी जल्द ठंडी भी हो जाएंगी। तीसरी बात, जब आप कभी रेफ्रिजरेटर की सफाई करते हैं, जब आप उसकी सफाई करते हैं तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है
कि स्विच आपने उतार देना है, प्लग ऑफ करके, स्विच ऑफ करके प्लग उतार देना आपने। उसके बाद आपने फ्रिज के दोनों दरवाजे खोल देते हैं, यानी कि फ्रीजर और फ्रिज के दोनों दरवाजे आपने ओपन कर देने हैं। ओपन करने से क्या होता है कि जिस जगह अमूमन आपकी फ्रिज पड़ी होती है वहां पे सीलिंग फैन भी लगा होता है। आपने क्या करना है, दरवाजे खोलने के बाद सीलिंग फैन को ऑन कर लेना है। अगर सीलिंग फैन नहीं है तो पेडिस्टल फैन सामने रख के लगा दे। अगर पेडिस्टल फैन नहीं है तो थोड़ा वेट कर लें। काइंडली फोक, चाकू, सुआ हरगिज इस्तेमाल नहीं करना। फ्रिज तो आपकी है, वो आपने 1 लाख रुपए की ली, आपने 50,000 रुपए की ली, आपने 1.5 लाख रुपए की ली, आपको मुबारक हो। अगर आप ये चीजें इस्तेमाल करते हैं तो समझ लें कि आपका जो 1.5 लाख रुपया है वो भस्म हो गया, फारिग हो गया, जाया हो गया। इस चीज का आपने एहतियात करना है। बहुत मेहनत से आपने पैसे कमाए होते हैं, इन चीजों का आपने ख्याल करना है। सुआ, चाकू, फोक, ये चीजें आपने उसके पास हरगिज लेकर नहीं जानी। आपने इंतजार करना है बर्फ के मेल्ट होने का। ठीक हो गया जी। उसके बाद आपने बाउल के अंदर ताजा पानी लेना है। ताजा पानी लेके उसको अच्छे से साफ करना है। साफ करने के बाद कुछ पानी ड्रेन हो जाएगा ट्रे के अंदर, कुछ पानी आप स्पंज होता है घर में, अक्सर स्पंज नहीं है तो कपड़ा है, कपड़े को लेकर पानी से डिप करके छन्ने में निकालें। उसके बाद फिर अच्छे से फ्रिज को चारों तरफ से साफ कर लें। साफ करने के बाद फिर क्या करना है जी, आपने कम अज कम, अगर गर्मियां हैं तो 6 घंटे खाली चलाना है। अगर टेम्परेचर ठंडा है, विंटर है, तो आपने उसको कम अज कम 3 घंटे खाली चलाना है। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप आप उसमें चीजें रखते जाएंगे। 1 घंटे बाद थोड़ी आइटम्स रख दी, फिर 1 घंटे बाद थोड़ी आइटम्स रख दी। इस तरह आपकी फ्रिज साफ भी हो जाएगी, लॉन्ग लाइफ भी हो जाएगी और कूलिंग भी अच्छी करेगी इंशाअल्लाह अजीज। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी बात अच्छी लगी होगी। अगर ये मेरी बात आपको अच्छी लगी है तो काइंडली, मुझे मालूम है इन इंफॉर्मेशंस आपके पास मौजूद हैं, लेकिन कुछ लोग हैं उनके पास ये इंफॉर्मेशंस मौजूद नहीं है। मैं उनको बता रहा हूँ काइंडली, और जिनके पास मौजूद है उनको रिमाइंड कर रहा हूँ कि अपने ज़हन नशीन कर लें दोबारा कि इन चीज़ों का आपने ख़ास ख्याल रखना है। देखें, एक अच्छी बात जो है ना, सदका जारी है। ओके हो गया जी। मैं आपके साथ जो बात शेयर करता हूँ सदका जारिया समझ के शेयर करता हूँ, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन सिर्फ अपनी हद तक नहीं रहनी चाहिए। अच्छी इंफॉर्मेशन, अच्छी गाइडलाइन ये सब तक पहुंचनी चाहिए। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अजीज आप ये इंफॉर्मेशन आगे शेयर करेंगे। लाइक दैट आपने फेसबुक पर, ट्विटर पर, व्हाट्सएप पर, अदर सोशल नेटवर्क्स पर जो आप यूज कर रहे हैं, लाइक टिकटॉक इस वक्त टॉप ऑफ द जो है रैंक में जा रही है सोशल नेटवर्क पे, आप हर जगह शेयर करें। ये रहनुमाई सिर्फ मुझ तक नहीं, आप तक पहुंची है तो आप तक पहुंचने के बाद दूसरों तक जानी चाहिए। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0300-431-2050, 0300-843-2050। अच्छी से अच्छी, नई से नई व्लॉग्स देखने के लिए मेरे साथ कनेक्ट रहें। मुझे पता है कि आप मेरी वीडियो देखकर इस वक्त मुस्कुरा रहे हैं। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे। अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।